हेलो एवरीबॉडी, दिस इज संदीप चौहान। मैं आज बहुत एक्साइटेड हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो में कि मैंने नाइफ ऑर्डर किया है जो कि कैंपिंग के लिए, तो आ गया है वो आज और फाइनली हमारा पहुँच गया है प्रोडक्ट। और मैं अब इसकी अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा आपको कि इसके अंदर क्या निकलता है और कैसा नाइफ है, मैं आपको दिखाऊंगा। तो पहले इसको खोल लें। वेरी एक्साइटेड। लेट्स होप आप सबको पसंद आए। तो हमने ये डिकैथलॉन से लिया है। ऑनलाइन ऑर्डर किया है बिकॉज मैं स्टोर पे गया था, जैसे कि आपने लास्ट वीडियो में देखा है, तब वहाँ प्रोडक्ट अवेलेबल नहीं था, तो इसीलिए मैंने घर आते ही ऑनलाइन ऑर्डर किया। तो ये आई थिंक हमने परसों ऑर्डर किया तो आज आ गया सैटरडे को। ठीक है, सर्विस नॉट बैड, अच्छी सर्विस दी है और ऊपर से कोई एक्स्ट्रा चार्ज भी नहीं लिया। तो लेट्स ओपन दिस वन हियर। तो ऐसे करते हैं जैसे कितनी नाजुक चीज है, but it's not, it's tough, strong knife। तो फाइनली खुल गया है और अब देखते हैं क्या निकला अंदर से। Look at this, my God! देखो इसे, अच्छा नहीं है? ओके, सो हमें क्या क्या मिला इसके अंदर। ओके, सो इसे शार्प करने का एंगल जो है वो 20 डिग्री का है, राइट देयर, अगर आप देख सके तो। नाइफ का नाम है सिका 90 ग्रिप ब्लैक। बहुत ही शार्प नाइफ है। चलिए इसे खोलते हैं जरा। तो इसकी टोटल लेंथ है 9 सेंटीमीटर की। एक्चुअली ब्लेड की बात कर रहे हैं, तो ये है 3.14 इंचेस। हाँ तो ठीक है, अकॉर्डिंग टू इंडियन गवर्नमेंट लॉ जो कानून है चाकू रखने का, उससे छोटा ही है। अगर 5 इंच से बड़ा होता है देन इट कैन कंसीडर एज अ स्वॉर्ड, जिसमें नॉन बेलेबल वारंट इशू होता है, मतलब कि आपको जमानत भी नहीं मिलेगी। तो मैं आपको कभी सजेस्ट नहीं करूँगा चाकू रखने के लिए, नॉट रेकमेंडेड। और इसकी थिकनेस है वो 3 mm है, ठीक है। और ये 5CR15 स्टेनलेस स्टील से बना है, जिसका मतलब है कि इसमें जंग भी नहीं लगेगा, तो अच्छी बात है ये तो। और ये फिक्स ब्लेड है, इसमें कोई फोल्डिंग नहीं है, कुछ नहीं है। लेट्स ओपन दिस हियर। पैकिंग बहुत मुश्किल है खोलना यार।
थिंक तो काटना ही पड़ेगा। फाइनली खुल गया है। फाइनली खुल तो गया थोड़ा सा, इट्स वेरी डिफिकल्ट यार। अंदर से निकला है ये कवर इस नाइफ के लिए, बहुत ही प्यारा यार। देखो बहुत ही प्यारा नाइफ का कवर है, अच्छी क्वालिटी। और अब नाइफ देखते हैं। और ये नाइफ निकला है और नाइफ की तरह से एक कैप भी निकली है। ओके, ये आगे लगाने के लिए है। नाइफ का ग्रिप भी अच्छा है, नो डाउट है, क्वालिटी तो है। देखिए आप, ठीक है, पर शार्प बहुत है, आप ध्यान रखिएगा। और ये सब कवर है इसकी एज के लिए, ताकि आई थिंक कवर ना फटे। लगा के देखते हैं। ओके, तो ये बेल्ट के लिए या बैकपैक के लिए कि अपने बैग पे लगा सकते हैं इसे। इसके अंदर क्या है? आई थिंक पेपर है, तो ये डलेगा ऐसे। तो ये तैयार हो गया, अब जाने के लिए हम तैयार हैं। लेट्स होप कि हमें जरूरत ना पड़े, बट ऑब्वियसली हमें प्याज काटना है, हरी मिर्च काटनी है, नींबू काटने हैं, खाना बनाना है, मैगी, अंडे, तो वहां पे यूज हो गए। तो क्वालिटी है नॉट बैड। तो क्वालिटी है इसकी भाई, पैसे की वर्थ है। भारी भी है, इतना ज्यादा वेट भी नहीं है, बट ठीक है, ऑल गुड। देखिए ब्रांडेड नाइफ है और आप इस पर ट्रस्ट कर सकते हैं। आप इसकी थिकनेस देख लीजिए, काफी है। अगर इसे आप लकड़ी चॉप करते हैं तो टूटेगा नहीं, दैट इज फॉर श्योर। शार्प बहुत है, बहुत थोड़ा देख के इस्तेमाल कीजिएगा आप। आई लव इट। तो ये लॉक हो जाता है यहाँ से लॉक करते हैं इसे। देख लीजिएगा अगर आपको पसंद आए तो, बट मैं आपको रेकमेंड नहीं करूंगा कि आप इसे रखिए साथ में, बट स्टिल साइज के अकॉर्डिंग चल जाएगा। बट स्टिल अपने अटर्नी एडवोकेट से बात कर लीजिएगा कि आप रख सकते हैं नहीं रख सकते। प्लीज इसका मिसयूज ना कीजिएगा।
और इसकी जिम्मेदारी मैं नहीं लेता बिल्कुल भी, बट सेफ्टी पर्पस के लिए अच्छा है। जंगल में अगर आप जंगल में जाते हैं, नेवर नो कभी कुछ हो जाता है, बट हाँ बुरे टाइम में ये साथी है। तो फिलहाल इसको मैं रख देता हूँ अंदर, क्योंकि ऐसा ना हो कि किसी बच्चे के हाथ में आ जाए, किसी को चोट लग सकती है। बहुत ही खतरनाक चीज है ये, तो प्लीज इसे जिम्मेदारी से संभाल के रखिएगा। तो ठीक है, वीडियो बंद करते हैं अब, और आई एम वेरी एक्साइटेड कि नेक्स्ट ट्रिप में आपको दिखाऊं। प्लीज लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपको नाइफ पसंद आया, कोई क्वेश्चन है मुझसे, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, बट मेरे अकॉर्डिंग 1300 रुपए की वर्थ है यार, क्वालिटी है नो डाउट। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल इफ यू हैवंट डन दैट सो फार। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, कोई क्वेश्चन आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैं हूं आपका दोस्त सैंडी, नाम संदीप चौहान। बड़ों को कोटि कोटि प्रणाम एंड सब भाईजानों को सलाम।